बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक सुजुकी बलिनो गाड़ी पर है। ये गाड़ी टो करके बांध के लेके आए हैं भाई हमारे पास। तो गाड़ी के अंदर मसला ये है कि जनाब गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही। तो इसको नॉर्मली हमने चेक किया है तो खैर इसके प्लग वगैरह ठीक है, फ्यूल इसका चेक किया है, यानी पेट्रोल भी इस गाड़ी का आ रहा है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल होगा। तो गाड़ी को जो है वो हमने स्टेप बाय स्टेप चेक किया है। अब इसमें से जो है वो मेजर चीज़ हमने क्या चेक की है, मतलब इस तरह की कुछ सूरत हाल आपको बन जाए तो आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जो है वो इन्फॉर्मेशन मिल सके। अब ये देखें, इसका हमने सबसे पहले जो है वो क्या किया है, ये है इंजन कंप्रेशन टेस्ट। ठीक है कि गेज, ये हमने गेज लगा के इसके चारों सिलेंडर के अंदर हमने गेज लगा के इंजन का प्रेशर चेक किया है। तो इसका प्रेशर बिल्कुल ज़ीरो आ रहा है। ठीक है, और सल्फ भी इस तरीके से घूम रहा है कि जैसे इंजन बिल्कुल फ्री घूम रहा हो। सल्फ लगता है गाड़ी को, इंजन चक्कर लेता है, लेकिन ऐसे महसूस होता है कि जैसे इंजन बिल्कुल फ्री घूम रहा है, इंजन का प्रॉपर साउंड नहीं है। और कंप्रेशन जो है वो इस गाड़ी का बिल्कुल ज़ीरो आ रहा है, जबकि जो है कम अज़ कम जितना भी इंजन जो है कमज़ोर हो, समझ लें कम अज़ कम को 70, 80 या 100 के करीब तो आना ही चाहिए। वैसे फिट इंजन का तो ज़्यादा होता है। अब ऑयल वाली कैप खोली है तो यहाँ पे ये जो सामने आपके शाफ्ट नज़र आ रही है, केम शाफ्ट हम इसको कहते हैं, हेड के अंदर जब सल्फ लगाते हैं तो ये शाफ्ट भी घूमनी चाहिए, जबकि इस गाड़ी की ये शाफ्ट भी नहीं घूम रही। ठीक है, अब मसला क्या हुआ है, गाड़ी को जो है वो मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कि ये जो है ये चेक करें जनाब। इसका हमने खोली है इंजन टाइमिंग। ये है इसका टाइमिंग बेल्ट जो क्रैंक और केम को आपस में जोड़ता है। अब इसके साथ क्या हुआ है देखें, जो है ये बेल्ट में आपको उतार के भी दिखाता हूँ और उससे पहले जो है वो भी कोई चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ कि ये चेक करें। ये पार्ट्स जो है ये पुर्जे आपको नज़र आ रहे हैं। ठीक है, ये इसी टाइमिंग बेल्ट के हैं। ठीक है जी, अब जो है ये बेल्ट उतार के मैं आपको दिखाता हूँ कि हुआ क्या है। ये वाली जो पुली आपको दंदे वाली नज़र आ रही है, गरारी टाइप, ये देखें यहाँ से जो है इस बेल्ट के दंदाने जो हैं वो टूट चुके हुए हैं। मतलब कि ये टाइमिंग बेल्ट जो है बिल्कुल टूट गया है। जो नीचे से क्रैंक है वो इस केम को ऊपर वाली को घुमाती है। ठीक है, क्रैंक वाली जगह से इसके वो दंदाने ही झड़ गए, तो इसलिए सिर्फ जब हम सल्फ लगाते थे तो सिर्फ ये नीचे वाली क्रैंक इसकी जो है वो घूमती थी, ऊपर वाली केम इसकी ये वाली नहीं घूमती थी। ठीक है, जिसकी वजह से जो है वो इसके वाल जो है वो इंजन वाल, हेड वाल, वो भी ऑपरेट नहीं होते थे और इंजन के अंदर जो है वो प्रॉपर कंप्रेशन नहीं बन पा रहा था। अब जो है वो इसमें अच्छा काम ये हुआ कि इसके वाल जो है वो सारे तकरीबन एक बंद तरह की पोजीशन में जो है वो सेट हो गए। अदरवाइज़ होता ये है कि अक्सर टाइमिंग बेल्ट का मसला बने तो गाड़ी जो है वो उसके हेड के जो वाल्व होते हैं, इंजन वाल्व, वो सारे टेढ़े हो जाते हैं। सारे ना टेढ़े हों तो बहुत सारे टेढ़े हो जाते हैं। कभी कभार ऐसा होता है कि किसी ना किसी गाड़ी का इंजन का नीचे से जो पिस्टन क्राउन होता है, पिस्टन का ऊपर वाला हिस्सा, वो भी यानी पिस्टन भी टूट जाता है। तो खैर इसके अंदर जो है ऐसा कुछ नहीं हुआ माशाल्लाह, मतलब बचत हो गई है। हेड के वाल सारे तकरीबन बंद पोजीशन में थे, सिर्फ ये बेल्ट जो है नीचे क्रैंक वाली जगह से टूट गया है। ऐसा होता तब है जब हम बेल्ट जनाब टाइम पे चेंज नहीं करते। मतलब ये वाला जो बेल्ट होता है इसको 80,000 किलोमीटर पे या मैक्सिमम 1,00,000 किलोमीटर पे इस बेल्ट को तब्दील कर देना चाहिए, वरना जो है वो इसी तरह से रास्ते में जाते जाते जो है वो ये बेल्ट टूटेगा। और खुदा न खास्ता अगर वाल कोई बंद पोजीशन में ना हुए तो जनाब जो है वो गाड़ी के वाल भी हेड के ख़राब हो सकते हैं और जो है वो इंजन पूरा फिर खुलेगा उसके लिए। ये देखें इस तरह का इसका नया बेल्ट होता है, इसके पूरे दंदाने हैं। अब जब नीचे से क्रैंक घूमेगी तो केम भी घूमेगी। ठीक है, गाड़ी जो है वो सारी फिट कर दी है। गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह देखें फिट हो गई है। तो इसकी जो है वो मैं देखें इंजन स्टार्ट है। तो अब आपको जो है वो दिखाता हूँ, ऊपर से इसका ऑयल वाला कैप खोल के दोबारा ये देखें। ठीक है, ऑयल वाला कैप हमने खोल लिया, ये चेक करें इंजन स्टार्ट है और केम जो है वो रोटेट कर रही है। अब इसके प्रॉपर जो है वो वाल खुल रहे हैं, बंद हो रहे हैं, पूरा कंप्रेशन बन रहा है। तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हो गई है फिट। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।